पोस्टमैन के नाम से कौन सा पक्षी जाना जाता है? ए. तोता, बी. कबूतर, सी. मोर, डी. चिड़िया। हे बेटा, तुझे दुर्गा माँ की कसम तू इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मैं तुझे कभी नहीं भूलूंगी और तेरी सारी मनोकामनाएं पूरी कर दूंगी। सही जवाब बी. कबूतर।